रहे थे सुहावा के पास से, तो ये भी उस वक्त हम झेलम फाटक पे खड़े हैं, मशीन महला नंबर 2 के पास। इस सामने से ट्रेन आ रही है, ये फाटक बंद है, देख सकते हैं इसको। ये जब हम पिंडी से आ रहे थे सुहावा के पास से, तो ये भी उस वक्त आ रही थी। ज़ियारत भी गए हो? गर्मियाँ सख्त, अच्छा, सख्त गर्मियाँ, लेकिन ज़ियारत बड़ी सख्त बारिश हो रही है इस वक्त मीरपुर में। अभी कि मैं मीरपुर से निकला हूँ और पिंडी की तरफ जा रहा हूँ। बारिश है रास्ते में, और ये असलू रोड है। ये मोहल्ला के ब्रिज से ऊपर से गुजर रहा हूँ मैं, बहुत खूबसूरत बारिश से अगर लाइट्स भी चाह रही, गाड़ियाँ भी जा रही हैं। लोगों की जाए कर रही है खूबसूरत। बहुत खूबसूरत सीन है। Beautiful scene, very nice, Alhamdulillah, Subhanallah, looking very nice down there.